أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين اے ایمان والو مت کھاؤ سود دونے پر یعنی ڈبل دونے پر دونا اور ڈرو اللہ سے تاکہ تمہارا بھلا ہو اور بچو اس آگ سے جو تیار ہوئی کافروں کے واسطے. اس آیت میں سود کھانے کی مطلق ممانعت ذکر کی گئی ہے. چونکہ سود کوئی بھی کسی بھی قسم کا ہو بڑھتا چڑھتا ہی رہتا ہے, اس لیے اضعاف مضاعفہ یہاں پر بیان کیا گیا ہے. اگلی آیت ہے 132-133 آل عمران وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. اور حکم مانو اللہ تعالیٰ کا اور رسول کا تاکہ تم پر رحم کیا جائے اور تم دوڑو بخشش کی طرف اپنے رب کی, اور ایسی جنت کی طرف جس کا عرض چوڑائی آسمان اور زمین ہے. وہ تیار ہوئی واسطے پرہیزگاروں کے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے ساتھ رسول کی اطاعت کا بھی حکم دیا گیا ہے. تو ایک بات یہ پیدا ہوتی ہے کہ اللہ کی اطاعت میں جب رسول کی اطاعت آ گئی تو علیحدہ کیوں ذکر کیا. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیشہ یاد رکھیں اپنی عملی زندگی کا قبلہ بنانے کے قابل ہے وہ صفات اور علامات جو اللہ تعالیٰ نے اپنے مقبول اور پرہیزگار بندوں کے لیے ان آیات میں بتلا کر یہ واضح کیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت محض زبانی جمع خرچ نہیں بلکہ اطاعت گزاروں کے کچھ صفات حالات ہوتے ہیں جن سے وہ پہچانے جاتے ہیں. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اطیعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو ضروری قرار دیا, بلکہ پورے قرآن میں بار بار اس کا تکرار ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ کی مان کر چلو یہ کہا گیا وہیں اطاعت رسول کا بھی ذکر مستقلاً ہے. قرآن کے یہ متواتر اور مسلسل ارشادات ایک انسان کو اسلام اور اس کے بنیادی اصول کی طرف متوجہ کر رہے ہیں کہ ایمان کا پہلا جز اللہ کے وجود اور اس کی وحدانیت اور اس کی بندگی اور اس کی اطاعت کا اقرار کرنا ہے, تو دوسرا جز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق اور اس کی اطاعت اور ان کی اطاعت ہے. اس لیے کہ اللہ کے رسول جو کچھ بھی فرماتے ہیں وہ اللہ کے حکم سے فرماتے ہیں. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. وہ اپنے خواہش سے کوئی بھی بات نہیں کہتے, جو بھی وہ کہتے ہیں وہ وحی سے کہتے ہیں, ان کی طرف وحی بھیجی گئی ہے. تو سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, وحی سے آتا ہے. اس کا حاصل یہ ہوا کہ رسول کی اطاعت بعینہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہوتی ہے, اس سے الگ کوئی چیز نہیں ہے. اور ایک جگہ ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. جب یہی ہے تو پھر علیحدہ کیوں ذکر کیا کہ اللہ کی اطاعت کرو رسول کی بھی اطاعت کرو. ایک راز یہ بتایا کہ دنیا کی ہدایت کے لیے ایک کتاب بھیجی اللہ نے اور ایک رسول, اس کے ذمے کام لگائے گئے کہ قرآن کی آیتوں کو صحیح صحیح پڑھ کر سنائیں, دوسرے لوگوں کو ظاہری باطنی گندگیوں سے پاک کریں, تیسرے وہ اس کتاب کے مضامین کی امت کو تعلیم کریں اور اس کے مقاصد بیان فرمائیں. تعلیم کے ساتھ حکمت کی بھی تعلیم دیں, جیسے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. معلوم ہوا کہ رسول کے فرض منصبی میں صرف اتنا ہی داخل نہیں کہ وہ قرآن لوگوں تک پہنچا دے, بلکہ اس کی تعلیم اور تبیین بھی رسول کے ذمے ہیں. یہ بات سمجھ میں آئی.
कुरान में है अकीम उस्सलात व आतु ज़का, नमाज कायम करो और ज़कात दो, इतना ही कह दिया गया कुरान में। कहीं नमाज के मामले में क़याम रुकू सजदे का भी जिक्र आया तो वो भी बिल्कुल मुबहम, लेकिन उसकी कैफियतों का जिक्र नहीं आया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अमीन ने ख़ुद आकर अल्लाह के हुक्म से इन तमाम आमाल और अरकान तफसील से बतलाए करके बतलाए, आपने उसी तरह कौल व अमल के ज़रिए उसको उम्मत तक के पहुँचाया। ज़कात के मुख्तलिफ निसाब निसाब हैं और हर निसाब पर ज़कात की मकदार का तायुन भी अलग अलग है। फिर ये बात कि किस माल पर ज़कात है किस माल पर ज़कात नहीं और निसाबों की मकदार क्या है कितना हिस्सा मुआफ़ है, ये सब तफसीलात हुज़ूर ने बयान फरमाई, कुरान में नहीं हैं। एक जगह अल्लाह फरमाते हैं ला ताकुलू बैना अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, आपस में एक दूसरे का माल बातिल तरीके से नाहक तरीके से ना खाओ। इसकी तफसील राइजुल वक्त मुआमलात में बै शिरा और इजारे में क्या क्या सूरतें नाहक और बेइंसाफी या ज़रर आवाम पर मुश्तमिल हैं ये किसी को नहीं मालूम। सब हुजूर ने बइज़्ने खुदावंदी उम्मत को बतलाई है कि यह हलाल है और यह हराम है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्ज़ मनसबी में हैं क़ुरान भी सुनाना, तालीम देना, तज़किया भी करना। इसलिए बार बार ये ताकीद लाई गई है कि अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की भी इताअत करो। कहीं ऐसा ना हो कि कोई यूँ समझे कि भाई अल्लाह का हुक्म तो मानेंगे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानेंगे, क़ुरान तो मानेंगे हदीस नहीं मानेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही बता दिया, यानी ऐसा ना हो कि मैं तुमसे किसी को ऐसा पाऊं कि वो अपने मसनद पर तकिया लगाए हुए बेफिक्री से बैठे हुए मेरे अमर व नहीं के मुतालिक ये कह दें हम इसको नहीं मानते, हमारे लिए तो किताबुल्लाह काफ़ी है, जो कुछ उसमें पाते हैं उसी का इत्तेबा कर लेंगे। ये पहले ही हुजूर ने आगाही दे दी थी। खुलासा ये कि अल्लाह ताला की इताअत के साथ जगह जगह रसूल की इताअत का बार बार इरशाद और फिर मुख्तलिफ अनवानात से रसूल के दिए हुए अहकाम को मानने की हिदायत, ये सब इसी ख़तरे के पेश नज़र हैं कि कोई शख्स ज़खीरा अहादीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान की हुई तफसीलात अहकाम को कुरान से अलग और इताअत खुदा से जुदा समझ कर इनकार न कर बैठे। लेकिन यहाँ एक बात यह भी है कि रसूल की इताअत अल्लाह ही की इताअत है, इसको अलग से क्यों ज़िक्र किया? एक तो अहमियत बतलाने के लिए, दूसरा इसलिए ज़िक्र किया ताकि साथ में अगर इताअत का ज़िक्र करते तो अल्लाह और रसूल को जो उम्मत के बाज़ नाक़िबत अंदेश मिला देते हैं कि मोहम्मद ही अल्लाह है और इन्हीं जैसी बातों से कि अल्लाह की इताअत जिसने अल्लाह की इताअत के रसूल की इताअत की मन अता रसूल फ़कत अता अल्लाह, उसने अल्लाह के रसूल अल्लाह की इताअत की, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की, अहमियत बतलाने के लिए यह है। लेकिन लोग यहाँ से गुमराही में मुबतला हो गए और उन्होंने अल्लाह के रसूल ही को अल्लाह कहना शुरू कर दिया। इस गुमराही से अपने आप को बचाए रखें। फिर इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने यह फरमाया था कि अल्लाह तबारक व तआला तुम ऐसे जन्नत की तरफ दौड़ो, मगफिरत की तरफ दौड़ो अपने रब की तरफ से और जन्नत की तरफ। तो पहले मगफिरत बाद में जन्नत, ये बतलाया अल्लाह मुआफ़ करेंगे तो ही जन्नत नसीब होगी, आखिर मामला अल्लाह के हाथ में है। इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रास्ती और हक़ को इख्तियार करो, दरमियानी राह इख्तियार करो, अल्लाह के फजल की बशारत हासिल करो। किसी शख्स का अमल उसको जन्नत में नहीं पहुंचाएगा। लोगों ने कहा ना आपका या रसूल अल्लाह, आपने फरमाया ना मेरा अमल जन्नत में मुझे पहुंचाएगा मगर ये कि अल्लाह मुझको अपनी रहमत से ढाँप ले। तो फिर उम्मत का भी यही हाल होगा। इसलिए मगफिरत की अहमियत के पेश नज़र मुतलक मगफिरत नहीं फरमाया बल्कि मगफिरतुम मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से जो मगफिरत है उसकी तरफ दौड़ो। जन्नत कितनी लंबी चौड़ी है बता दिया, लंबी चौड़ी जो है वो आसमान और ज़मीनों के बराबर है तो चौड़ाई कितनी होगी?
या ये कि उसकी कीमत अगर लगाई जाए तो जन्नत की कीमत आसमान और ज़मीन मिलकर, उसके अंदर के माल मिलकर भी नहीं बन सकते। ये मतलब बिलफर्ज अगर जन्नत की कीमत लगाई जाए तो ये उसकी कीमत नहीं बन सकती। व इद्दत लिल मुत्तकीन से पता चलता है जन्नत पहले ही से तैयार करके रखी जा चुकी है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखा दी गई है। अब इतनी बड़ी जन्नतें जिसकी चौड़ाई आसमानों ज़मीनों से बढ़कर है और ऐसी 10-10 गुना जन्नत एक एक मुसलमान को मिलने वाली है, तो इतनी जन्नतें कहाँ हैं? अल्लाह के हुक्म में है, अल्लाह के हुक्म में गुंजाइश बस।